अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट करामत ख़ान और आप देख रहे हैं विलेज ब्लॉग्स विद करामत ख़ान। इस वीडियो में हम बात करेंगे 50 टेडी बकरियों के हवाले से। इसकी फिजिबिलिटी रिपोर्ट मैंने तैयार की है जो कि आपके साथ मैं शेयर करता हूं। अगर आप चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में बेल आइकन को दबाइए ताकि आपको आने वाली वीडियोस मिलती रहें। ये फिजिबिलिटी उन किसानों के लिए है जिनके पास अपना शेड और बुनियादी सामान मौजूद है, इसलिए शेड और सामान का ख़र्च मुनाफे में शामिल नहीं किया गया। सिर्फ माहाना चलने वाले अखराजात रनिंग कॉस्ट निकाल कर खालिस बिज़नेस मुनाफा बताया गया है। अगर आप 50 बकरियों से स्टार्ट करते हैं तो इसका कुछ प्लान इस तरह है कि अगर आपके पास 50 बकरियां हैं जिनमें से 45 फ़ीमेल हैं और 5 मेल हैं जैसे नर बच्चे, ब्रीडिंग सिस्टम जो है वो आप नेचुरल रखें। शेड सिस्टम जो है आप सस्ता देसी या वेंटिलेटेड रखें, जिस तरह नॉर्मल आम सा शेड होता है गांव देहातों में बना हुआ। यहाँ पर मैं आपको शेड की फिजिबिलिटी बताता हूँ जो कि सिर्फ आपको एक ही बार करनी है लाइफ में। शेड का साइज़ अगर देखा जाए तो फ़ी बकरी जगह जो लेती है वो 12 से 15 स्क्वायर फुट लेती है। तो 50 बकरियों के लिए कुल जगह जो है वो आपको 750 स्क्वायर फुट चाहिए होगी। शेड डिज़ाइन जो है वो कम खर्च पे होना चाहिए, जैसे कि ईंट और ब्लॉक की दीवार जिसकी हाइट तकरीबन 4 से 5 फुट हो, उसके ऊपर जाली लगी हो या वेंटिलेशन हो। छत के ऊपर टीन शेड शीट जो है वो थर्मल शीट जो होती है वो होनी चाहिए या वैसे टीन की शीट होनी चाहिए। और फ़र्श जो है आपने कच्चा रखना है या ईंटों का रखना है। शेड की जो लागत है वो सिर्फ़ एक ही बार आती है, जिसमें आपको प्रॉपर बताता हूँ कि अगर ईंट और सीमेंट का निकाला जाए तो 1,20,000 में आएंगी। टीन का शेड जो है वो टीन की जो शीट है, जो छत है वो 90,000 रुपये में आ सकता है और मज़दूरी 60,000 रुपये आप लगा लें। फीडर पानी के बर्तन 30,000 के लगा लें। कुल शेड की जो लागत है वो आ जाती है आपकी 3 लाख रुपए तक। और याद रहे कि ये लागत सिर्फ एक बार है, हर साल मुनाफे में से नहीं निकलेगी। इसके बाद जो प्लानिंग आती है वो है ब्रीडिंग प्लान। 15 माह में बकरी 2 बार बच्चे देती है। सालाना औसत जो बच्चे की जो मादा जो बच्चा देती है वो 1,6 देती है, जैसे कि एक बच्चा या 2 बच्चा। सालाना पैदावार अगर आपके पास 45 मादा मौजूद हैं, फ़ीमेल बकरियां आपके पास मौजूद हैं, तो 1,6 के हिसाब से 72 बच्चे बनते हैं, जिसमें से 5 बच्चे आप मोर्टेलिटी के ऊपर लगा दें, बीमार हो गए या मर गए, तो काबिल फ़रोख्त बच्चे जो है वो 68 बचते हैं, यानी कि 68 बच्चे या 65 या 68 बच्चों के दरमियान बचते हैं। अब यहाँ पर रनिंग कॉस्ट के अलावा जो है हम बाकी चीज़ें भी देखते हैं कि माहाना जो रकम है और जो अखराजात हैं। मज़दूर की तनख्वाह आपने लगाई 25,000 रुपये, वैक्सीन, दवाइयाँ, इन चीज़ों पे आपने महीने का ख़र्चा लगाया 5,000 रुपये। हर महीने आपका जो खुराक और चारा है वो आपने 20,000 रुपये का लगाया। तो टोटल महीने की जो अखराजात हैं वो 50,000 रुपये आप कर दें 50 बकरियों के ऊपर। सालाना ख़र्च इसका बनता है 6 लाख रुपए। अगर 50,000 रुपये महीने के हिसाब से लगाएं तो ये 6 लाख रुपए बनता है। अब आते हैं यहाँ पर रेवेन्यू के ऊपर, यानी कि आमदन के ऊपर। बच्चों की फ़रोख्त के हिसाब से अगर देखा जाए तो औसत जो बच्चा है टेडी बकरी का वो 55,000 रुपये में सेल होता है। तो अगर 68 बच्चे आपके पास मौजूद हैं और 55,000 का एक बच्चा होता है तो ये सालाना आमदनी बनती है 37,40,000 रुपये, 37.5 लाख रुपये। तो खालिस मुनाफा नेट प्रॉफिट सारा निकाल के हम आपको बताते हैं कि सालाना आमदन जो है वो 37,40,000 रुपये हुई, सालाना अखराजात 6 लाख रुपये हुए, तो खालिस मुनाफा जो है वो 31,40,000 रुपये होता है। माहाना औसत मुनाफा जो है 2,61,000 रुपये, यानी कि हर महीने आप 2,61,000 रुपये कमा सकते हैं 50 बकरियों से। ये फिजिबिलिटी क्यों इतनी मज़बूत है? शेड और सामान वन टाइम होता है, यानी एक टाइम। सिर्फ रनिंग कॉस्ट को निकाला गया है। ब्रीडिंग होने से पैदावार जो है वो ज़्यादा होती है अगर ब्रीडिंग आपकी बेहतर है तो। टेडी नस्ल की जो मार्केट वैल्यू है वो बहुत मुस्तहकम है, हर कोई टेडी नस्ल की जो बकरी है या बकरा है वो लेता है। अच्छा, इसमें रिस्क और सोल्यूशन क्या है? अगर रिस्क जो है वो बीमारी का है, कम ब्रीडिंग का है और मार्केट रेट में फ़र्क।
अब इसका सोल्यूशन एक है कि बाकायदा वैक्सीनेशन कराएं, अच्छे नर बकरे रखें और बच्चों की एडवांस बुकिंग आप करते रहें, मतलब सेल करने के लिए। और आखिरी बात यहाँ पर यह है कि अगर किसान के पास अपना शेड, चारा मैनेजमेंट और सही ब्रीडिंग प्लान हो तो 50 टेडी बकरियों से सालाना 30 लाख रुपए से ज़्यादा खालिस मुनाफा मुमकिन है। तो ये थी आज की 50 टेडी बकरियों की फिजिबिलिटी रिपोर्ट। होप्स हो कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी और आपने एंजॉय किया होगा। अगर आप चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में बेल आइकन के दबाइए ताकि आपको आने वाली वीडियोस मिलती रहें। और अपने सवालात कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।